नमस्कार, मेरा नाम घनश्याम मालवी है और मैं एसलीपीएस वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड का डिस्ट्रीब्यूटर हूँ। आज एक और अच्छे रिजल्ट के साथ मैं दोबारा से आया हुआ हूँ। आइए जानते हैं उन्हीं से। सर, क्या नाम है आपका? मेरा नाम सुभाषिष साहू। सुभाषिष साहू जी, आप कहाँ के रहने वाले हो? मैं सुकुनिया गांव से रहने वाला हूँ। सुकुनिया गांव ये कौन से जिले में आता है? मेदिनीपुर जिला। मेदिनीपुर जिला, ईस्ट बंगाल। आप मेदिनीपुर ईस्ट बंगाल के रहने वाले हो। तो सर, आपको समस्या क्या समस्या थी आपको? थोड़ा सांस का समस्या थी, एलर्जी का समस्या थी। आपको सांस और एलर्जी की समस्या थी। कितने सालों से थी ये? 12 साल की थी। 12 सालों से आपको सांस और एलर्जी की समस्या थी। तो इस एलर्जी और सांस की समस्या में आपने कहाँ इलाज करवाया? हम कंटाई में कर रहा था और एगरा में कर रहा था और प्राइवेट हॉस्पिटल में कर रहा था और कोई ज्यादा नहीं होता। अच्छा, आपने बंगाल के अलग अलग हॉस्पिटलों में अपने 12 साल तक इलाज करवाते रहे, वहां से आपको कोई फर्क नहीं पड़ा। तो आप अभी एसलीपीएस के प्रोडक्ट ले रहे हो? हाँ दोस्तों, ये एसलीपीएस का इन्होंने इम्यूनोडॉग लिया, थंडर ब्लास्ट लिया, एलर्जी डॉग लिया और पंच तुलसी लिया। तो ये चारों प्रोडक्ट आप कितने टाइम से ले रहे हो? 1 महीने से। ये चारों प्रोडक्ट को लेते लेते आपको 1 महीना हो गया और 1 महीने में अभी आपको कितना आराम है? 100% आराम। अच्छा, 1 महीने प्रोडक्ट लेने पर आप अभी पूरी तरह से इस समस्या से आराम है। हाँ सर। तो आप बाकी लोगों को क्या कहना चाहोगे इन प्रोडक्ट के बारे में? वो प्रोडक्ट तो अच्छा थी। वो जो एसलीपीएस इंग्लिश प्राइवेट लिमिटेड का ये जे थंडर प्लस इम्यूनोडॉग और एलर्जी डॉग और तुलसी अच्छा प्रोडक्ट थी। तो दोस्तों, आपने देखा 12 सालों से सुभाषिष जी को एलर्जी और सांस की प्रॉब्लम थी। 12 साल तक इन्होंने अलग अलग अस्पतालों में इलाज करवाया, लेकिन वहां से उनको कोई फर्क नहीं पड़ा। और हमारे एसलीपीएस के प्रोडक्ट को लेते लेते मात्र इनको 1 महीना हुआ और आज पूरी तरह से इस समस्या में इनको आराम है। मैं धन्यवाद देना चाहता हूं हमारी कंपनी के एमडी माननीय संजीव कुमार सर को।